दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार। मैं शिवाकांत शर्मा अपने यूट्यूब चैनल टेस्ट फॉर यू पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं बताऊंगा समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी सामान्य विशेष बैकलॉग चयन परीक्षा 2017 के संबंध में। अभी जो मुख्य परीक्षा में जो कैंडिडेट सफल हुए हैं सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए, उनकी टंकण परीक्षा की जो डेट है दोस्तों, वो डिक्लेयर हो चुकी है। तो इस कहाँ पे आपका टंकण परीक्षा होगी और किस स्थान पर होगी, और दोस्तों इसमें फ़ॉन्ट कौन सा यूज़ होगा, कितने समय की होगी और इसकी डेट क्या होगी, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों, हमारे वीडियो को अंत तक देखें, स्किप मत करें, जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। और दोस्तों, यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए हम चलते हैं सीधे यूपी पीसीएस की मेन वेबसाइट के ऊपर। चलिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, मैंने गूगल खोल लिया है और इसमें हमें क्या टाइप करना है, यूपी पीसीएस। ठीक है दोस्तों, इसमें हमें टाइप करना है UPPCS। ठीक है दोस्तों, और ये सर्च हम कर रहे हैं। देखिए, और ये हमारा जो है, देखिए दोस्तों, ये मेन वेबसाइट हमारी खुल गई है। और अभी आपको देखिए नोटिस हम दिखाएंगे। ये देखिए नोटिस है दोस्तों, नोटिस रिकॉर्डिंग समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी से संबंधित है, और इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं दोस्तों। चलिए, इसको पूरा हम डाउनलोड करेंगे और हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। देखिए दोस्तों, ये प्रेस विज्ञप्ति है और ये डाउनलोड हो चुकी है, और हम आपको देखते हैं जानकारी दे रहे हैं क्या है। इसमें दिया है, समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी आज सामान्य विशेष बैकलॉग चयन परीक्षा 2017 में सहायक समीक्षा अधिकारी पद हेतु सफल अर्हता आधारित करने वाले अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञप्ति संख्या, ठीक है दोस्तों, इसमें दिया है, देखिए, विज्ञप्ति संख्या 11/12/E-4/2018-19 दिनांक 12/9/2019 के क्रम में सहायक समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा 2017 के सहायक समीक्षा अधिकारी पद हेतु कंप्यूटर पर हिंदी की टंकण परीक्षा का आयोजन जो है दोस्तों, आपका 19 जनवरी 2020 को आयोजित होगा। आपकी दोस्तों डेट जारी हो चुकी है, और ये डेट मैंने कहा था आपको मैं डेट बताऊंगा। तो ये डेट आपकी ऑफिशियल है, मैंने कोई अपनी तरफ से क्रिएट नहीं कर दी है। ये दिनांक 18 जनवरी 2019 और 19 सॉरी दोस्तों, 18 और 19 जनवरी 2020 को प्रयागराज के जनपद में आयोजित होगी। ये कहाँ पे? प्रयागराज के जनपद में आयोजित होगी। तो चलिए दोस्तों, हम इसमें आपको बताते हैं इसमें कौन से फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा, ये भी हम आपको पूरी जानकारी देते हैं। जिसमें दिया है दोस्तों, उक्त कंप्यूटर पर आयोजित की जाने वाली टंकण परीक्षा कंप्यूटर टंकण हेतु कुरुतदेव, ये देखिए दोस्तों आपके सामने है, कौन सा दिया है, कुरुतदेव 010 फॉन्ट पर संपन्न कराई जाएगी। ये देखिए दोस्तों है, ये कुरुतदेव 010 फॉन्ट पर संपन्न कराई जाएगी। और इसमें समय कितना दिया होगा दोस्तों, ये ज़्यादा ज़रूरी है, ये भी जान लेते हैं हम आप लोग। इसमें दिया है कि कंप्यूटर पर हिंदी टंकण परीक्षा की जो अवधि होगी वो 5 मिनट की होगी। कितनी होगी? 5 मिनट की होगी दोस्तों। ठीक है, 5 मिनट की अवधि होगी। जो अभ्यर्थी हिंदी टंकण परीक्षा में सफल होंगे वो सहायक समीक्षा अधिकारी पद हेतु दी गई अधिमान्यता पर विचार किया जाएगा, अन्यथा उनका आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। और आपके जो प्रवेश पत्र हैं वो ई प्रवेश पत्र एवं अनुदेश आयोग की वेबसाइट पर जो आपकी दी हुई है UPPCS.UP.NIC.in पर उपलब्ध हो जाएगी आपके समय के अंदर। तो दोस्तों, इस तरीके से आपको पता हो गया है कि आपकी जो एग्ज़ाम डेट है वो कब है, 18 जनवरी। ठीक है, 18 जनवरी और 19 जनवरी 2020 को प्रयागराज में होगी। और इसमें जो है ये फॉन्ट कुरुतदेव
010 फ़ॉन्ट पर संपन्न कराई जाएगी। ठीक है दोस्तों, और इसमें 5 मिनट का समय होगा आपके पास में। और बिल्कुल दोस्तों, आप अच्छे से टाइपिंग दीजिए, आप इसमें सफल हों, यही बस ईश्वर से हमारी कामना है। आप इतनी मेहनत करते हैं दोस्तों, यूपी पीसीएस समीक्षा अधिकारी को एग्ज़ाम को पास करना कोई छोटी बात नहीं है। आपने मेहनत से इसको पास किया है, आप टाइपिंग अच्छे से इसको निकालें और आगे बढ़ें। दोस्तों, हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे ही नए अपडेट मिलते रहें। चलिए दोस्तों, धन्यवाद, और हमारे वीडियो को देखने के लिए आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।